हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने अपने सोनी वायो i3 लैपटॉप में 16 GB DDR3 रैम इंस्टॉल कर ली है। जैसा कि आप देख सकते हैं टास्क मैनेजर के अंदर परफॉर्मेंस के अंदर मेमोरी में 16 GB टोटल अवेलेबल बता रहा है और यहाँ पे स्लॉट यूज्ड 2 of 2 बता रहा है। तो आइए चलते कुछ स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। मैं टाइमर स्टार्ट कर देता हूँ और साथ ही कुछ वेबसाइट ओपन करूँगा। मैं ये पहले फायरफॉक्स मोजिला ओपन करता हूँ और देखिए 10 सेकंड के अंदर ही फायरफॉक्स ओपन हो गया। इसको रीसेट करता हूँ और स्टार्ट एंड ओपन यूट्यूब। देखिए यूट्यूब का फ्रंट पेज आ चुका है और टाइम टेकन इज़ अराउंड 11 सेकेंड्स। अभी मैं कोई एक वीडियो प्ले करके बताता हूँ। क्वाइट फास्ट चल रहा है पीसी वैसे तो, पर बहुत ही सम्मान है आप। और भी कोई वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया, देखिए वेबसाइट वगैरह तो फास्ट लोड हो रही है। एक कोई आर्टिकल ओपन कर लेता हूँ। देखिए इजीली वेबसाइट का एक पेज ओपन हो रहा है और मेमोरी यूज्ड अभी तक 26% पे है। एक और वेबसाइट ओपन करता हूँ। भास्कर.com ओपन किया मैंने, तो एक ये पेज ओपन करने के लिए मैं एग्जांपल दिखा रहा हूँ आपको। तो कहीं भी परफॉर्मेंस में कोई इश्यू नहीं समझ आ रहा है। सारी वेबसाइट्स फटाफट ओपन हो रही हैं। तो मेरे केस में तो सोनी वायो लैपटॉप मतलब अच्छा परफॉर्म कर रहा है। पहले 4 GB रैम थी इसमें, तो टोटल 16 GB होने के बाद ये स्पीड तो बढ़ गई है। अच्छी स्पीड चल रही है अभी। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।